हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। तो आज के इस वीडियो में ये मैंने मीशो से एक रेड कलर का स्वेटर ऑर्डर किया था। इसका जो प्राइस था वो 729 रुपीज़ का था, 729 रुपये का। तो मुझे रिसीव हुआ था, इसी के मैं अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ। तो ये स्वेटर मुझे पसंद नहीं आया क्योंकि ये कॉटन, इसका जो फैब्रिक है वो कॉटन है एंड 700 के प्राइस में मुझे कुछ ये खास नहीं लगा। ज़रा भी ये वुलन नहीं था, ये सिर्फ एक जैसे कॉटन के टॉप होते हैं वैसा था। सेटर टॉप एज ए टॉप ये अच्छा था, बट सेटर ज़रा भी मुझे ये कहीं से नहीं लगा, इसलिए मैं इसको रिटर्न कर रही हूँ। बट अगर आपको इसको लेना है तो इसमें बहुत सारे कलर्स और साइजेस भी अवेलेबल हैं। इसका कोड